अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। डेली बिज़नेस न्यूज़ में एक बार फिर खुश आमदीद। डेली बिज़नेस न्यूज़ जो है वो आपके साथ डेली के स्क्रैप और कॉपर के रेट शेयर करता है ताकि आप हजरात इन रेट को मद्देनज़र रखते हुए ख़रीदारी कर सकें। आज हम आपके साथ कॉपर के रेट शेयर करेंगे कि पाकिस्तान की मंडी जो है उनके रेट क्या हैं और आलमी मंडी के रेट्स क्या हैं। आपसे एक ही गुजारिश है कि हमारे चैनल डेली बिजनेस न्यूज़ को लाइक और सब्सक्राइब लाजमी करें।